मटर में भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद है। मजबूत इम्यूनिटी शरीर को कई संक्रमण से बचाने में मदद कर सकती है। मटर के सेवन से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की अधिक मात्रा को नियंत्रित किया जा सकता है। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है और मटर का सेवन करते हैं तो इसे कंट्रोल करने में मदद मिल सकती है। सर्दियों के मौसम में पाचन संबंधी समस्या काफ़ी देखने को मिलती है। हरी मटर में फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो पाचन को बेहतर रखने में मदद कर सकता है।